हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ओप्पो फ़ोन में ईयरफोन दिखा रहा है और फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए हम आपको कुछ तरीका बताएंगे जिसकी मदद से सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, आपको चेक करना है फ़ोन में जहाँ पर ईयरफोन लगाते हैं उसमें अगर धूल मिट्टी चली गई होगी तो भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप उसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना। साफ़ करने के लिए आप किसी नुकीली चीज़ पर एक साफ़ कपड़ा लपेट कर साफ़ करेंगे तो अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा। और जब धूल मिट्टी हट जाएंगे तो जो प्रॉब्लम आ रही है वो सही हो जाएगी। फिर आपके फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी। तो इस तरह सही कर सकते हैं। अगर फिर भी सही नहीं होगा तो फिर क्या करना है। तो देखिए, आपको एक ईयरफोन लेना है और ईयरफोन को लगाना है। ईयरफोन को लगाने के बाद 2 से 3 बार दोनों तरफ पूरा पूरा आपको उसे घुमाना है। थोड़ा दबाव देकर ही घुमाना। और जैसे ही आप पूरा पूरा घुमा लेंगे तो उसे एक बार में बाहर निकालना है। झटके से आप बाहर निकालेंगे तो जो ईयरफोन यहाँ पर दिख रहा है वो हट जाएगा और प्रॉब्लम सही हो जाएगी। फिर आवाज़ आने लगेगी। तो इस तरह भी सही कर सकते हैं। अगर फिर भी सही नहीं होगा तो फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और चेक करना है फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट। अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहेगा तो आप उसे कर लेना, क्योंकि अगर आपके फ़ोन के सिस्टम सेटिंग से कोई प्रॉब्लम है तो सही हो जाएगी और ईयरफोन मोड हट जाएगा। फिर आवाज़ आने लगेगी। तो इस तरह भी सही कर सकते हैं। इतना करने के बाद भी सही नहीं होगा तो फिर आप अपने फ़ोन को कुछ समय के लिए स्विच ऑफ कर देना और कुछ समय बाद जब स्विच ऑन करेंगे तो जो ईयरफोन मोड है ये हट जाएगा और फ़ोन में आवाज़ आने लगेगी और फ़ोन आपका सही हो जाएगा। तो इन तरीक़ों की मदद से सही कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।